हेमलता जी आपके लिए शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए हेमलता जी आपके लिए शायरी स्टार्ट करते हैं। तेरे आने से मिलती मुझे खुशी है, तेरे आने से मिलती मुझे खुशी है, तेरे होने से ही होठों पे हंसी है, तेरे होने से ही होठों पे हंसी है। मेरे रहबर तुमसे मेरी ज़िंदगी की हर एक रुसवा राह सजी है, हर एक रुसवा राह सजी है।